हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अमरजीत जादौन स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट मेडिसिन में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुकाम, बुखार, खांसी के इलाज के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर जुकाम हो गया है तो टैबलेट लीवोसिट्राजिन सुबह शाम दिन में 2 बार दे सकते हैं। अगर बुखार आ गया है तो टैबलेट पैरासीटामोल 650 mg दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। अगर इन्फेक्शन है तो इसी के साथ में एंटीबायोटिक के तौर पर टैबलेट अमोक्सिलिन 500 mg सुबह शाम दे सकते हैं, अथवा टैबलेट सिफेक्जिम 200 mg सुबह शाम दे सकते हैं, अथवा टैबलेट एजिथ्रोमाइसिन 500 mg दिन में 1 बार दे सकते हैं। अगर इसके साथ में खांसी भी है तो टैबलेट टोरेक्स अथवा टस्क्यू डीएक्स सुबह शाम 1-1 गोली ले सकते हैं। अथवा सिरप की बात करूं तो अगर आपको पेट कफ है, बलगम वाली खांसी है तो सिरप गिरलिंटिस BM 10 ml सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। और अगर आपको ड्राई कफ है, सूखी खांसी है तो इसके साथ में सिरप फेंसिडिल DX या कोरेक्स DX 10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। अथवा अगर आपको खांसी के साथ में सांस भी बढ़ती है तो सिरप एस्कोरिल LS या मैकबेरी LS 10 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। तथा इसी के साथ में स्टेरॉयड के तौर पर टैबलेट डेक्सामेथासोन अथवा ओमनाकोडिल 10 mg सुबह शाम ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल ऑल अबाउट मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।